बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ये यारिस टोयोटा है 2007 मॉडल। ठीक है, अभी हम इंजन के आगे चलते। कस्टमर का कहना है कि थोड़ा सा जर्किंग और हंटिंग है और मिसफायर है गाड़ी में। फिर हम चेक करेंगे एक एक करके क्या प्रॉब्लम है। और चलाने में थोड़ा सा दिक्कत आ रही, गाड़ी चलाने में मज़ा नहीं आ रहा गाड़ी चलाने में, यानी थोड़ा सा मिसफायर हो रही। ठीक है, हम देखेंगे सबसे पहले डैशबोर्ड पे क्या प्रॉब्लम। अभी हम इंजन चालू कर दिए। ये लाइट एयर बैग की है, ये हैंड ब्रेक की, ये ABS, ये चेक इंजन लाइट है। ठीक है, इसमें तो ऐसा कोई मिसफायर नहीं नज़र आ रहा। ठीक है, पर कस्टमर का कहना है कि थोड़ा सा झटके लेती है गाड़ी। ठीक है, अब एक बार लोड डाल के देखते हैं। ठीक है, AC चालू करके। हमने AC चालू कर दिए। अभी चलते हैं इंजन के पास। थोड़ा सा मिसफायर है। ठीक है, हम इसको चेक करेंगे बारीकी से। ठीक है, मिसफायर चेक करने का तरीका, हम पहले खोल लेंगे बोल्ट। अभी गाड़ी हंटिंग हो रही, मिसफायर हो रही। अब इसको हम चेक करने का तरीका बताएंगे। पहले फर्स्ट कायल इसको आराम से ऊपर निकालना है, फिर चेक करना है। ठीक है, स्पार्क हो रहा नहीं और किटकिटी सी आवाज़ आएगी स्पार्क की। ठीक है, हल्का सा निकाल रहे हम लोग। देखिए आवाज़ आ रही किटकिट की। यहाँ ये अच्छा है। दूसरा निकाल रहे, सुन रहे आवाज़ आ रही, ये भी काम कर रहा। तीसरा देखो, ये भी आवाज़ आ रहा किट किट सी। चौथा, इसमें कोई आवाज़ नहीं है। देखो इसकी RPM भी डाउन हो जा रहा है, एकदम सा बंद हो जा रही गाड़ी। जैसे निकाल रहा हूँ मैं, जैसे ये निकालता कुछ महसूस नहीं है, इसमें स्पार्किंग नहीं है। ठीक है, जैसे निकाल दो, देखो गाड़ी बंद होने पे आती है।
ये 3 काम कर रहे हैं, ये वाला काम नहीं कर रहा। ठीक है, अभी हम चेक करेंगे हमारे पास दूसरा पुराना कॉइल लगाकर। ठीक है, अब कैमरा ये हमने निकाल दिया जो पुराना था गाड़ी में, ये स्पार्किंग नहीं हो रहा था, इसको निकाल दिया हमने। ठीक है, ये एक दूसरा, ये भी पुराना है, ये लगा है हम लोग। फिर दोबारा चेक करेंगे। अभी पहले की तरह चेक करेंगे। 1 नंबर देखने का, स्पीड आरपीएम कम हो जाएगा गाड़ी का और मिसफायर हो गया, हंटिंग हो गया गाड़ी में निकालता तो। फिर स्पार्क प्लग से टक टक की आवाज़ आएगी। सुनने में आ रहा आवाज़ आपको? ये सही है। ये भी सही है। देखो, ये हमारा ख़राब था, हमने ये पुराना वाला निकाल दिए। ठीक है, देखो गाड़ी हंटिंग हो रही है, टक टक सी आवाज़ हुई। ये हम दूसरा डाल देंगे, पुराना ही है, अभी काम कर रहा है 4। पहले 3 सिलेंडर पे गाड़ी चल रही थी, इसलिए मिसफायर हो रही थी। और कस्टमर का कहना था कि गाड़ी चलाने में थोड़ी सी तकलीफ़ हो रही और हंटिंग सा और मिसफायर हो रहा था। ठीक है, हमने 1 बाय 1 चेक किए तो एक ऑयल ख़राब निकला। ठीक है, और कस्टमर के पास एक पुराना कॉयल था, उन्होंने कहा कि हमारे पास पुराना वाला एक कॉयल है। फिर हमने चेंज करके देखी, अभी गाड़ी सही हो गई, अभी कोई मिसफायर नहीं, फिर कुछ नहीं है। अभी हम इसके बोल्ट डाल देते हैं। गाड़ी का नाम नहीं बता। अभी एसी चालू है, हम लोड डालकर चेक किए, विदाउट लोड पे कुछ पता नहीं चल रहा था गाड़ी हंटिंग हो रही नहीं है रही। तो हमने लोड डाल के चेक किया 1 बाय 1। अभी हमको सामने आई प्रॉब्लम, हमने लोड नहीं डालता तो पता नहीं चल रहा था क्या हुआ। अभी कुछ मिसिंग नहीं, कुछ भी नहीं है। एक्सीलेटर दीजिए। अभी कोई प्रॉब्लम नहीं है। प्रॉब्लम निकला था यही कॉयल प्रॉब्लम था। ठीक है, छोटा सा
काम था इसमें, और कस्टमर काफ़ी दिन से परेशान था कि थोड़ा सा प्रॉब्लम आ रहा गाड़ी के अंदर। तो हमने छोटा सा चेक किया, मिसफायर काफ़ी टाइप का मिसफायर होता। आपका स्पार्क प्लग से भी मिसफायर होता, कॉयल से भी, और इंजेक्टर फ्यूल सही नहीं करने पर भी होता, और आपका गैस्केट हेड गैस्केट से भी होता अगर हेड गैस्केट लीकेज होगा तो। और दूसरा पिस्टन से भी अगर रिंग वगैरह आपके लीकेज होंगे तो फिर बैक कंप्रेसर होगा, वो लीकेज हो जाएगा। आपका गैस जो कंप्रेसर गैस जो होता वो बैक कंप्रेसर होता, इससे भी मिसफायर होता। ठीक है, इंशाल्लाह हम लोग फिर अगले वीडियो में मिलेंगे।